सीएम शिवराज सिंह ने चुनाव लड़ने को लेकर जनता से पूछा, चुनाव लड़ूं कि नहीं, यहां से लड़ूं कि नहीं। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने चुनाव लड़ने को लेकर अपने संबोधन के दौरान क्षेत्र की जनता से ही पूछ लिया, चुनाव लड़ूं कि नहीं, यहां से लड़ूं कि नहीं। वहीं इस दौरान मौजूद लोगों ने मामा के नारे जमकर लगाए। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जिले के बुधनी विधानसभा क्षेत्र के ग्राम सातदेव में आयोजित कार्यक्रम में शामिल होने के लिए पहुंचे थे।